सब्जी बताइए। अब हम रुके हैं एक जगह, मस्त मस्त जगह। सीधे तो है, सीधे तो है। मेरे जूते एकदम गर्म हो गए मेरे। इस जगह रुके हैं बिरयानी खाने, देखते कैसे लगती है बिरयानी, खा के फिर चलते हैं। चुके हैं ओखला, जहाँ से मैंने अपनी वो वीडियो स्टार्ट करी थी फर्स्ट, और हम वहीं आ चुके। बट यहाँ पे कुछ ज़्यादा ही हो गया। ये पता नहीं पहले थे नहीं थे। और समुद्र तो ऐसा लग रहा है कुछ गायब सही हो गया बीच में, कुछ तो गायब हो गया। और ये रहा हमारे मामा, हमारे पार्टनर, और हम आ चुके हैं यहाँ पे मच्छी पकड़ने। यहाँ बड़ी बड़ी बिल्डिंग। हम एक दूसरा फ़ोन भी लेंगे आज या कल में, आ जाएगा फ़ोन। रेडमी का 4 कैमराज है, उससे मैं आपको जूम करके मस्त दिखाऊंगा। और मेरे को दूसरा फ़ोन लेना भी है, दिक्कत हो रही बहुत इससे, मैं काम भी नहीं कर पा रहा, इसलिए हम आ चुके हैं यहाँ पर। अंकल भूल चुके हैं उनकी प्लेस यहाँ पर। हैं पंडूटी की तरफ से? कौन पंडूटी? काफी यहाँ के देखते हैं क्यों? कौन पंडूटी? मेरे को तो पता नहीं कौन सी पंडूटी। मामा कह रहे पंडूटी चलती है अपन। वो देखो सारे बच्चे दिख रहा होगा यहाँ पे होने। अब यहाँ पहले तो यहाँ पे थे, वहाँ से बच्चे थे बहुत सारे, अब यहाँ पर आएगा बच्चे। वहाँ पर तो पानी में कितनी तेज हलचल हो रही है। हम वहाँ से आए थे और यहाँ से अंदर गए थे और यहाँ से ही वापस जा नहीं रहे। मतलब पंडुपी कहीं से को बता रहे हैं, हम वहाँ के तरफ जा रहे हैं। जैसे इसको कह रहे थे पंडुपी। हाँ भी रखा है। यहाँ पे हम जैसी जगह में फिशिंग करेंगे, मजाक कर रहा हूँ। तो बड़ी जगह हम छोटी जगह में करेंगे। वैसे तो यहाँ बच्चे हैं पर ज़्यादा नहीं, बहुत कम है। इकट्ठा में से 7 जगह कुछ झाड़ले से ही बिछा मम्मी तेरे इस कट्टे को जाए देखते हैं। बता रहे हैं मैंने बैग रखा और मैं कहाँ हाँ बैठेगा यहाँ जरूर से का मजा लो। हम कैसे मच्छी पकड़ते हैं अभी क्या टाइम है 7:58। हम निकले थे वहाँ से 7:45 बजे। हमने हो गया अपने 8 बजे मिले, सिर्फ 2 मिनट है बाकी। अगर कौन सी कहाँ से आवाज आ रही है?
मेरे बच्चों का हम यहाँ से उठ के यहाँ जा रहे हैं आगे की तरफ, पता नहीं कौन सी दिशा है। जा रहे हैं हम, कुछ मच्छी आई नहीं, कोई आई। कोई मस्त तरीका मच्छी पकड़ने को तो मेरे को बताओ यार। मच्छी आती नहीं जब भी हम आते हैं, एकदम मच्छी वो भी 0.9% आती है। वो क्या बच्चा, तो सजेस्ट करो यार कोई मस्त से जुगाड़ जिससे मच्छी भी आया। हमें ऐसे चले जाते हैं, हमें वो मार्केट से पकड़ने लेनी पड़ती, फिर हमें मच्छी यहीं से नहीं पकड़ी जाती। फिर हमारा स्किप कर देता हूँ क्योंकि थोड़ा सा दूर है, तो हम पहुँचने वाले हैं। और आप नज़ारा देखो, और यहाँ का नज़ारा देखो, बाढ़ आई है, बड़ी गिली है। खाना खा रहा, सॉरी शायद से कैमरा में आया कि नहीं है, मैं तो खाना खा रहा होगा तो सॉरी। हम पहुंचने वाले हैं जस्ट, तो गाइस हम पहुंचने वाले हैं। जब आपको एक पेड़ दिख रहा है वहाँ पे, अभी जब मैं मुड़ूंगा आपको पता चल जाएगा। ये देखो बैठने का स्पॉट, यहाँ पे बैठ सकते हैं। पूरी लीफ है, करेंगे तो फंस जाएगी और टूट जाएगी। अब हम पहुंच गए यहाँ पे, वाइट वाइट दिख रहा है आपको, सीमेंट या पता नहीं क्या है, उसके साइड में हम जाएंगे। 2.33 मिनट्स की तो हुई है मिनट। अब हम यहाँ जाएंगे। यार ये क्या है, ये कूड़ा कूड़ा फेंक देते हैं। और यहाँ पे हम घुस रहे हैं। यहाँ पे पहले मैं सजेस्ट कर देता हूँ, यहाँ पे आना ना थोड़ा सा डेंजर है। ये मैं बताता हूँ, मैं आगे गया था, कोई आता भी होगा तो मैं आगे गया था बिल्कुल लास्ट में, इसी डायरेक्शन में बिल्कुल लास्ट में गया था। मैं अपनी मम्मी से बात कर रहा था और कुछ पूछ रहा था, कोई और ही हाँ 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 बोले जा रहा है, तो दिखे नहीं रहे झाड़ में। मुझे कौन बोल रहा हाँ हाँ। तो हमें एक स्पॉट मिला तो हम यहाँ पे बैठेंगे। हमारे साथ एक अंकल फिश कर रहे हैं, फिशिंग, तो देखते हैं भाई। मामू ने मेरे को इस स्पॉट पे बैठा दिया और मामू पता नहीं कहाँ निकल रहा है। वहाँ की तरफ कहीं कर रहे हैं, वहाँ की तरफ करना बेकार है। वहाँ पर कुछ लीफ है सारी, यहाँ पर भरी हुई है, वहाँ पर नहीं है, वहाँ पर हटा दी है। और यहाँ से मैं कभी बताऊँ तो यहाँ पर सुपर बाइक भी निकलती है। आई मीन यहाँ नहीं, मतलब रोड पर आवाज़ आती बड़ी तगड़ी साउंड, मस्त सुपर बाइक निकलते हैं। ये हमारे मामू
देखिए लोकेशन बनने जा रही किसी को जान नहीं रही, उन्हें पता नहीं चल रहा है। और मैंने अभी हाथ में नहीं ले रखा है, मेरे दोनों हाथ मेरे आई मीन मैं कैसे करूँ, हाँ ऐसे मेरे हाथ में नहीं है फ़ोन, ये देखो स्टैंड है, आई मीन कैसे बताऊँ, सेल्फी स्टिक, उसे मैंने अपना स्टैंड बना दिया और उसी में उससे बना रहा हूँ अभी वीडियो और जूम आउट कर रहा हूँ। मैं एक नया लूँगा क्योंकि मेरी मामी का है, मेरा नहीं है, मैं यूज़ कर रहा हूँ अभी फ़िलहाल के लिए। मैं एक नया लूँगा अच्छी क्वालिटी का और उसकी वायर कटी हुई है जिससे मेरे को प्रॉब्लम होती है वीडियो देखने में, हाथ लगाना पड़ता है बार बार, इसलिए ऐसे लग तो जाती कभी कभार इसमें हम तो लेट से इसे और हम तो फिर कभी चलती नहीं, पता नहीं क्यों। और मामा अपना डेरा वहाँ पे डाल चुके हैं। अरे मामू वहाँ से पत्ते तो हटा लो, वहाँ पर डालोगे तो फंस जाएगी। और तो देखते हैं भैया, इंतजार करते हैं। हम अभी 1 घंटा हो गया हमें और हम यहाँ पे बैठे हुए हैं, कोई मच्छी नहीं आई। इन अंकल की आई थी तो अंकल ने जल्दबाजी करी और मच्छी निकल गई। और टाइम अभी हो रहे सुबह के 9:23 हो रहे हैं और हम आ चुके बहुत देरी से, 7:30 बजे आ गए थे यहाँ पे। मामा ने अभी तक एक मछली नहीं पकड़ी, अंकल ने पकड़ी, जल्दबाजी कर दी। हम यहाँ पे बैठे हुए हैं यार, फिर बताओ कुछ उपाय। मछली आती है, दूसरे स्पॉट पे जाते हैं हम लोग, देखते हैं। हाँ यार मच्छी आ जा रही, ढलेरी है ना, डरिए पता नहीं क्या छुए। जब हम वहाँ से वापस आ चुके हैं तो वहाँ पर मच्छी लगी नहीं। मामा से अंकल की 2 बार मच्छी आई तो 2 बार निकल गई, एक मच्छी आ गई थी तो अंकल वैसे ही निकल गए थे, जैसे ही वैसे अंकल निकले और वैसे ही मच्छी मामा पकड़ने का कौन सा उधारा कौन सा नहीं। क्या करें, यहीं से ले यहीं से चले बाहर, तो हमने ये वाला डिसाइड कर रहा है, ये वाली होती है और यहाँ से आके हम हैं और हम यहाँ से सीधा पुल के नीचे जाएंगे, जहाँ से मेरा मुश्किल है रिकॉर्ड करना क्योंकि वहाँ पुलिस है। वैसे पुलिस कुछ कहेगी नहीं पर मेरा हेलमेट नहीं है ना, ये तो मैं ऐसे खड़े होकर फिर उसके बाद वीडियो बना पाता, तो मेरे पास तो हेलमेट ही नहीं, कैसे बना पाऊँगा। तो अभी हम आ गए हैं बाहर, हम बाहर आ गए। मैं यहाँ पे रोड है, पुल के नीचे हो रहे मेरे मामा नीचे जा रहे हैं और मुझे भी नीचे जाना है। अपन नीचे चल रहे हैं, ये देखो हमारा फेस कैम दिख गया होगा। और हम नीचे जा रहे हैं धीरे धीरे बड़े सावधानी से। और अम्मा तो बैठी नहीं, यहाँ तो किचन किधर हो रहा है। मामा ने बोल दिया आगे जाइए और बैठ जाइए, मैं आगे जा रहा और बैठ जाएगा तो संभाल के के। वो अंकल ही नहीं दिखे, मैंने अंकल को आपको ऐसे दिखाया नहीं, सिर्फ आपकी अंकल की परछाई दिखाई थी मैंने, अंकल तो दिखे ही नहीं। मैं इनके बाइक दिख रही है, मेरे को लग रहा है कहीं और समझ के निकल गया वगैरह, यहाँ उनकी बाइक तो पता नहीं दिखी हुई नहीं रही है। और मैं अपने स्पॉट पे बैठने जा रहा था, अभी यहाँ पे धूप कैसे आने लग गई। वो निकाल लिया उसमें से और बैठ गया आराम से। ये तो मेरे स्पॉट का फेवरेट स्पॉट और वहाँ पर धूप आ रही है, मैं क्या करूँ। चलो मजबूरन मेरे को वहीं बैठना पड़ेगा।
डब्बा इसमें है, पता नहीं मामा क्या कर रहे हैं, कुछ नहीं है। तो देखता हूँ बैग में कुछ चीज़ पड़ी है मामा तो। देखते हैं। अरे ये खोला बैग। कौन सा डब्बा है? हाँ कहाँ गए, कहाँ गए, कहाँ रख दे मामू। ये यार ये लगी है चल छोड़, यहाँ पे रखो। और मैं तो यहाँ कहाँ रखूँ, मैं यहाँ रख देता हूँ। जाल तो है तो कोई फट ना जाए। और मैं पुल के नीचे हूँ, आपको दिख रहा होगा। मैं जूम आउट भी कर देता हूँ। ये पुल के नीचे और ये रहा जाला। और ये बाइक हमारी नहीं, हमारी ऊपर है यहाँ। और वहाँ पे कुत्ता भी जैसा है वो देखो, देखा। और यहाँ पे किसी की डेथ भी हो गई थी, पानी के अंदर था वहाँ जहाँ पे झक झक निकल रहा है ना, फर्स्ट वाले अपोइंटमेंट पर। फर्स्ट जहाँ पे वो वाइट वाला कपड़ा दिख रहा है ना आपको, वही है। वहाँ पे क्या नाम लाश दिखी थी, इस वाले पर नहीं, इस वाले पर जो फर्स्ट है, जहाँ से शुरू ही हो रहा है। ये जहाँ पे ब्लू ब्लू आ रहा है ना, वही वहाँ पे डेड बॉडी मिली थी। जो भी सफाई करते हैं यहाँ पे उन लोगों को अंदर नीचे पानी के नीचे डेड बॉडी मिली थी। और हम लोग निकल लेते हैं। मामा ने मेरे को बताया नहीं था कि यहाँ पे डेड बॉडी मिली है। सारे मछली निकल गई। मेरे को थोड़ा थोड़ा शक हुआ, ऐसे क्यों करने देंगे। बहुत देर का तो पुलिस आ रखा था, अब देखे अब बोलेगा क्या हुआ हमें। चलो कोई बात नहीं, तो पॉज कर देते वीडियो को, क्योंकि अभी मच्छी पकड़ने तो अब आए हम स्पॉट पर, अभी तो आए हैं हम स्पॉट पर। और ये पता नहीं क्या लिखा हुआ, कू पता नहीं क्या है इसका मीन्स। चलो इसको एंड तो नहीं करेंगे अभी पॉज करेंगे।